गोविंद भैया प्रणाम। मेरा 8 महीने का बच्चा जो था, आपने जो नुस्खा बताया, पान पत्ता, तुलसी पत्ता और अदरक का रस तीनों मिला के मैंने दिया और मेरा बेटा 2 दिन में ठीक हो गया। सर्दी इतना तेज था कि आँख से भी आंसू आता था, नाक हमेशा बहते रहता था और बुखार बहुत ज़्यादा था। और 2 दिन हमने ये नुस्खा को दिया तो मेरा बेटा पूर्ण रूप से ठीक हो गया। भाई राजीव दीक्षित जी के सपने स्वस्थ, समृद्ध, स्वदेशी, स्वावलंबी, स्वाभिमानी परिवार समाज, भारत राष्ट्र के निर्माण में एक पहल। आप सब भी अपने अपने जीवन में भाई राजीव दीक्षित जी के व्याख्यानों को अवश्य सुने व यथासंभव प्रचार प्रसार करें। स्वस्थ परिवार, समृद्ध परिवार, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे सफल सरल घरेलू उपचार, परिणाम और अनुभव को प्राप्त कर आप अपना विश्वास ज्ञान बढ़ा सकें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अन्य विशेष जानकारी हेतु जरूर पढ़ें। साथ ही किसी भी घरेलू चिकित्सालय सलाह हेतु भाई राजीव दीक्षित जी के एकलव्य रूपी शिष्य भाई गोविंद शरण प्रसाद, जिनका फोन नंबर 9958148111, इस पर व्यक्तिगत व्हाट्सएप संदेश कर संपर्क करें। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।